हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम आकाश यादव और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल इंटरनेट की दुनिया। जो टेक्निकल की हर एक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। और अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किए तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज मैं इस वीडियो में बताऊँगा कि आप अपने नाम की रिंगटोन कैसे लोड कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखना और थोड़ा सा भी स्किप मत करना। तो सबसे पहले हमें एक ब्राउज़र ओपन करना है। तो मैं अपना यूसी ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ। यूसी ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको सिंपल सा गूगल ओपन करना है। तो गूगल ओपन करने के बाद आपको सर्च बार में टाइप करना है अपना नाम। तो अपना नाम लिख लेते हैं। अपना नाम लिखने के बाद आपको आगे लिखना है FDMR लिखने के बाद सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। इस तरह इंटरफेस आने के बाद सबसे पहले हम फर्स्ट वाले रिंगटोन को डाउनलोड करके दिखाते हैं। तो फर्स्ट वाले लिंक पे क्लिक करेंगे। तो इस लिंक पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। इस तरह इंटरफेस आने के बाद नीचे स्लाइड करेंगे। नीचे स्लाइड करने के बाद आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा, तो डाउनलोड कर लेंगे। तो डाउनलोड करने के बाद लाइव में आपको रिंगटोन सुनाकर भी दिखाऊंगा, तो वीडियो को देखते रहना। तो देखिए मेरा रिंगटोन डाउनलोड हो गया, तो इसको प्ले कर लेते हैं। प्ले करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो सिंपल सा मेरा रिंगटोन प्ले हो रहा है। तो मिस्टर आकाश यादव जी, प्लीज पिक अप योर फोन। मिस्टर आकाश यादव जी, प्लीज पिक अप योर फोन। मिस्टर आकाश यादव जी, प्लीज पिक अप योर फोन। मिस्टर आकाश यादव जी, प्लीज पिक अप योर फोन। तो इस प्रकार अपने नाम की बहुत ही बेस्ट रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि ऐसा ही मैं टेक्निकल वीडियो लेकर आता रखा हूँ। तो आज के लिए कुछ इतना ही। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तो जय हिंद, वंदे मातरम।